हेलो एवरीवन, आज हमने पीसी बिल्ड किया है 10G लैन सर्वर और इसमें हमने जो कंपोनेंट्स यूज़ किए हैं, इसमें हमने प्रोसेसर यूज़ किया है 14900KS और इस पर हमने मदर बोर्ड यूज़ किया है MSI का Z790 PY5 और इस पर हमने जो रैम यूज़ की है DDR5 की यूज़ की है कॉर्सर की वेंजेंस 1200 मेगाहर्ट्ज़ में। और इसमें जो हमने SSD यूज़ की है Gen 5 की SSD यूज़ की है 1 TB और इस पर पावर सप्लाई हमने यूज़ की है 850 वोल्ट जो कि डीप कूल की तरफ से आती है और डीप कूल का ही हमने कूलिंग सिस्टम इस्तेमाल किया है जो है LD360। और पूरा पीसी जो हमने बिल्ड किया है कूलर मास्टर की कैबिनेट पे बिल्ड किया है। इसका मॉडल है 501L। तो इस तरह की सर्वर या पीसी बिल्ड करने के लिए आप हमें नीचे दिए कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।